نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے عشاء کی اس نشست میں فضائل ایمان کا درس چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس درس کی برکت سے ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور موت تک قبر تک اللہ ہمارے ایمان کو سلامت رکھے. گناہوں سے جو ایمان کا نقصان ہوتا ہے اس پر بات چل رہی ہے کہ گناہ کی ظلمت, گناہ کے برے اثرات انسان کے ایمان کو کمزور کر دیتے ہیں. اور بعض اوقات بعض گناہ ایسے ہیں کہ جس سے انسان ایمان سے بھی محروم ہو جاتا ہے. تو ایمان کو نقصان پہنچانے والی باتوں میں سے ایک بات اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی کہ غصہ ایمان کو ایسے خراب کر دیتا ہے جس طرح سے ایلوہ شہد کو بگاڑ دیتا ہے. یعنی شہد جیسی قیمتی چیز کہ جو کسی چیز سے خراب نہیں ہوتا, بلکہ جو چیز شہد میں ڈال دی جائے وہ بھی محفوظ ہو جاتی ہے, لیکن شہد اگر خراب ہوتا ہے تو ایلوے سے خراب ہوتا ہے. مغل بادشاہوں کے زمانے میں شہد کے گھڑے ہوتے تھے, بڑے بڑے مٹکے شہد کے ہوتے تھے. گرمی کے زمانے میں ان مٹکوں میں آم ڈال دیتے تھے اور سردی کے زمانے میں وہ آم استعمال کرتے تھے. تو شہد ایسا پریزرو کا کام کرتا ہے محفوظ کرنے کا کہ جس طرح گرمی میں آم ڈالے جاتے تھے سردی میں ویسے کے ویسے باہر نکلتے تھے, خراب نہیں ہوتے تھے. یعنی شہد ایسی چیز ہے اور اللہ نے شہد میں شفا بھی رکھی ہے, لیکن اگر خراب ہوتا ہے تو ایلوے سے خراب ہوتا ہے اور بہت معمولی سستی سی چیز ہے ایلوہ. اسی طرح سے غصہ بظاہر چھوٹی سی چیز نظر آتا ہے, لیکن اس سے جو چیز خراب ہوتی ہے بہت قیمتی ہے اور وہ انسان کا ایمان ہے. دوسری روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص کسی ظالم کی مدد اور نصرت کے لیے نکلتا ہے, ظالم کی مدد اور نصرت کے لیے, اور وہ جانتا ہے کہ وہ شخص ظالم ہے, تو بلا شبہ یہ شخص دائرہ اسلام سے خارج ہو گیا. بہت نازک بات ہے کہ کبھی ظالم کا ساتھ نہیں دینا چاہیے, کنارہ کش ہو جانا چاہیے. آج ہوتا یہ ہے کہ ہمیں معلوم بھی ہے کہ فلاں شخص نے ظلم کیا ہے, فلاں نے زیادتی کی ہے, لیکن وہ ظلم کرنے والا, زیادتی کرنے والا ہمارا دوست ہے, ہمارا رشتہ دار ہے, کوئی قریبی تعلق ہے, تو اس دوستی رشتہ داری کو نبھانے کے لیے آدمی ظالم کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے اور جس پر ظلم ہو رہا ہے اس کی مخالفت شروع کر دیتا ہے, ظالم کے ساتھ چل کے جاتا ہے, اس کی مدد کرتا ہے. تو یہ ظالم کا مظلوم کے, ظالم کی مدد کرنا مظلوم کے خلاف. تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص مدد اور نصرت کے لیے نکلتا ہے وہ جانتا ہے کہ وہ شخص ظالم ہے, پتہ ہے اس نے ظلم کیا ہے, اور باوجود اس جاننے ماننے کے پھر وہ ظالم کا ساتھ دے رہا ہے, ظالم کے ساتھ مدد اور نصرت کے لیے جا رہا ہے. یہ شخص بلا شبہ, فرماتے ہیں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, بلا شبہ یہ شخص دائرہ اسلام سے خارج ہو گیا. بہت نازک بات ہے, اس لیے کبھی اس بنیاد پر کسی ظالم کی حمایت اور مدد نہیں کرنی چاہیے کہ وہ ہمارا دوست ہے, وہ ہمارا رشتہ دار ہے.
कभी मदद नहीं करनी चाहिए, बल्कि उससे तहि दामन होके अपने दामन को बचाकर अलग हो जाना चाहिए। और अगर इंसान कुछ कर सकता है तो ये भी मदद है कि जालिम को जुल्म से रोक दे, जालिम को जुल्म से रोक दे। एक हदीस का मफहूम है, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम जालिम की मदद करो और मजलूम की मदद करो। तो सहाबा ने सवाल किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बात तो समझ में आती है कि मजलूम की मदद की जाए, जिस पे जुल्म हुआ है उसकी मदद की जाए, ये बात तो समझ में आती है, लेकिन जालिम की मदद करना क्या है? आपने फरमाया कि जालिम की मदद करना यह है कि उसे जुल्म से रोक दो, जुल्म के रोकने में उसकी मदद करो, और ये उसकी मदद करना उसके लिए अल्लाह के अजाब से बचने का जरिया होगा। तो मदद करना खैरख्वाही का जरिया हो जाएगा कि अगर वो अपने जुल्म से रुक गया, जुल्म करने से पीछे हट गया, तो अल्लाह ताला के गज़ब से, अल्लाह ताला की पकड़ से बच जाएगा। और फिर इस एतबार से भी डरने का मुकाम है कि हदीस में आता है कि मजलूम की जो आह है, मजलूम की आह, वो बराह रास्त अल्लाह के अर्श पे जाती है। अल्लाह के अर्श और उसके दरमियान कोई रुकावट नहीं होती। अल्लाह ना करे उस मजलूम के दिल से कोई आह निकले और उसकी वजह से जालिम पर कोई आजमाइश आए, तो जालिम पर अगर आजमाइश आएगी उसके मददगार पर भी आएगी, उसका मददगार भी उसके अंदर गिरफ्तार होगा, अल्लाह की पकड़ में, उसकी सजा में, उसके अजाब में गिरफ्तार होगा। और अगर दुनिया में गिरफ्तार ना हुआ तो फिर आखिरत की पकड़ तो है ही, आखिरत की पकड़ से कौन बचा सकता है? और आज हमारा निज़ाम ऐसा है, बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, कि अगर कोई शख्स जुर्म करता है, किसी पे जुल्म करता है, तो ये हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी होती है कि उस जालिम को उसके जुल्म से रोके। और अगर कोई फरियादी है, उस फरियादी की दाद रसी करें। लेकिन निज़ाम ऐसा है कि अंधेर नगरी और चौपट राज, पुलिस की क्या कैफियत है कि पुलिस जालिम से भी माल खाती है, मजलूम से भी खाती है। मजलूम से माल इसलिए खाती है कि जी आपकी रिपोर्ट जो लिखनी है, हमें कार्रवाई जो करनी है, पैसा दोगे तो काम चलेगा ना, पहिए लगाओगे तो आगे काम चलेगा, गाड़ी में पेट्रोल डलवाओगे तो गाड़ी जाएगी। तो मजलूम से अपना हिस्सा वसूल करते हैं। अब उसके बाद जिसने जुल्म किया उसको ब्लैक मेल करते हैं, अगर पैसा दोगे तो तुम्हारा साथ देंगे, कोई कमज़ोर सी दफा लगा देंगे, तुम्हारी तफ्तीश जो है वो कमज़ोर कर देंगे। यही वजह है कि तफ्तीश का निज़ाम इतना कमज़ोर है कि मुजरिम अपने कैफिर किरदार तक नहीं पहुंच पाते, क्योंकि वो प्रोसिक्यूशन जो होती है, वो प्रोसिक्यूशन इतनी कमज़ोर होती है कि अदालत में जाकर वकील जज के सामने उसके परखचे उड़ा देता है, और बड़े बड़े मुजरिम बच के निकल जाते हैं। अगर मुजरिमों को सही सज़ा होने लगे, जालिम कैफिर किरदार तक पहुँचने लगे, लेकिन उसमें बुनियाद क्या है? बुनियाद है पुलिस की कार्रवाई, कि पहला मरहला पुलिस का है। अगर पुलिस ईमानदारी के साथ तफ्तीश करे, और उनकी तरबियत होती है इस बात की, ये नहीं कि उन्हें मालूम नहीं होता, उनकी तरबियत है, उन्हें पता है कि किस महल्ले की, किस गली के अंदर किस किस्म के लोग रहते हैं, उनके पास एक एक चीज़ का रिकॉर्ड है, उनके पास स्पेशल ब्रांच की रिपोर्टें होती हैं, CID की रिपोर्टें होती हैं, सारी चीज़ें मौजूद होती हैं, लेकिन महज अपने ईमान को बेचते हैं, रिश्वत लेते हैं, और रिश्वत लेकर सारी तफ्तीश के रुख को बदल देते हैं। यही वजह है कि जालिम को वो सज़ा नहीं मिलती, उस कैफर किरदार तक वो नहीं पहुंचता कि लोगों के लिए इबरत का ज़रिया बन जाए, और ऐसा इबरत का निशान बने, ऐसा इबरत का ज़रिया बने कि लोग उसे देखकर नसीहत हासिल करें और अपने जराइम से बाज आ जाएं। आखिर इस्लाम में जो शरई सज़ाएं हैं कि अगर किसी ने चोरी की उसका हाथ काट दो,
और कहा कि हाथ भी किसी बंद कमरे में ना काटो, मजमे के सामने काटो, कि जब उसका हाथ कटते हुए लोग देखेंगे तो उस सजा की बरकत ये होगी कि सैकड़ों लोग उस बुराई के करने से बच जाएंगे। अच्छा, चोरी का ये अंजाम होता है, हाथ काटा जाता है, लोग चोरी से बाज आ जाएंगे। कोई जिना करता है, उसे संसार करो, पत्थर मारो, शादीशुदा है, पत्थर मार मार के ख़त्म कर दो। जब लोग उस अंजाम को देखेंगे तो उस बुराई के कोई करीब जाने की हिम्मत नहीं करेगा। ये इस्लामी सजाओं की बरकत है कि इस्लाम सजा का कला कमा करता है। और आज इस्लामी सजाओं पर अमल क्यों नहीं होता? नाऊज़ु बिल्लाह, तो कहते जी वहशियाना सजाएं, वहशियाना सजाएं। यानी इस्लाम की बाबरकत सजाओं को, जिन हदूद को, जिस क़िसास को अल्लाह ने कुरान में नाजिल किया, कहते जी वहशियाना है, इसके अंदर इंसानी हुकूक पामाल होते हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान में सिर्फ यूरोप के कहने की बिना पर, अमेरिका के कहने की बिना पर सैकड़ों फांसी के मुजरिम हैं जो जेलों के अंदर बंद हैं, लेकिन फांसी नहीं दी जाती। क्यों? कि जी ये तो इंसान की जान को तकलीफ देना है। अरे भाई, वो जो इतना बड़ा जुर्म करके आया है, वो जो कत्ल करके आया है, लोगों के साथ बहीमाना सलूक करके आया है, तो ये फांसी पर लटकाना तो बनता है कि उससे ज़्यादा इबरतनाक सज़ा दी जाए। लेकिन वही बात कहते कि जी नहीं, ये वहशियाना सज़ा है, ये तरीका गलत है, उसे जहर का टीका लगा दो। तो ठीक है, फिर लोगों को नसीहत कैसे हासिल होगी? तो इस्लामी सजाओं के अंदर अल्लाह ने बड़ी बरकत रखी है। बात यह चल रही थी कि जालिम की कभी मदद नहीं करनी चाहिए, और अगर जालिम की मदद करनी है तो इस एतबार से करनी चाहिए कि उस जालिम को जुल्म से रोक दे। अगर कोई ताकत वाला है तो ताकत के बलबूते पर रोक दे, या उस जालिम से जाकर बात करे, उसको बताए कि भाई तू जुल्म कर रहा है और कल तुझे अपने जुल्म का अल्लाह की बारगाह में हिसाब देना होगा। बहुत से जालिम लोगों का जुल्म इस वजह से बढ़ता चला जाता है कि दुनिया में उन पर पकड़ नहीं आती, सजा नहीं आती। बहुत से वडेरे, जागीरदार, नवाब इस तरह से लोगों के साथ सलूक करते हैं कि गुलामों से ज़्यादा बदतर, गुलामों से ज़्यादा बदतर सलूक करते हैं। यानी ये समझते हैं मुआशरे के अंदर कि जीने का हक सिर्फ हमको है। यही वजह है कि ऐसा जागीरदार तबका, ये वडेरे, ये नवाब कौन थे? ये लोग, ये वो थे जो अंग्रेज़ की जूते साफ करते थे, अंग्रेज़ की नौकरी करते थे। अंग्रेज़ गया तो जागीरें दे गया, ज़मीनें दे गया, किसी को नवाब बना दिया, किसी को कुछ बना दिया, किसी को कुछ बना दिया। ये वो तबका है। यही वजह है कि अंग्रेज़ का ज़हनी तौर पे ग़ुलाम है, और जुल्म और तशद्दुद इनकी तबीयतों में भरा हुआ है। दीन के ख़िलाफ़ जो साजिश अंग्रेज़ करता था, कि अंग्रेज़ ने क्या किया था, अंग्रेज़ ने देखा कि मुसलमानों के अंदर उलमा की बड़ी इज्जत है। उलमा जो है वो शेरवानी पहनते हैं, वास्कट पहनते हैं, सर पे पगड़ी पहनते हैं। उसने क्या किया कि खानसामा को पगड़ी पहना दी, दरवाजे पे खड़ा हुआ जो गेट मैन है उसको पगड़ी पहना दी, उसको शेरवानी पहना दी। क्या जी, वो खड़ा होकर दरवाज़ा खोल रहा है, बंद कर रहा है, किस लिए? कि उलमा के लिबास की तजहीक हो, तजलील हो। और आज ये जितने जागीरदार हैं उसी नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं जो अंग्रेज़ छोड़ कर गया है। तो इनकी नज़र में इंसान की कदर और बुख़त नहीं है। जहाँ जहाँ इनकी जागीरें हैं वहाँ पर जाकर देखो, इनके जो कमी और काम करने वाले मुलाजिम उनके साथ बदतरीन ये सलूक करते हैं, कि इस तरह से जैसे उन्हें जीने का कोई हक नहीं है और कोई उनकी बात ना माने। तो तशद्दुद और मार मार कर उनका हशर बिगाड़ना, कि ज़िंदगी का दायरा उन पर तंग कर दिया जाता है। लोग बेचारे मजबूर होते, कुछ कह भी नहीं सकते, कहें तो किससे कहें? कि जब रियासत ही लोगों को इंसाफ नहीं दे सकती, पुलिस सही तफ्तीश नहीं कर सकती, बावजूद जानने के कि मुजरिम है, उस मुजरिम को उसके कैफरे किरदार तक नहीं पहुँचाया जा सकता, तो लोग बेचारे खामोश हो जाते हैं। लेकिन अल्लाह की लाठी बे आवाज़ है। जब अल्लाह की तरफ से पकड़ आती है
फिर वो पकड़ ऐसी होती है कि फिर उस गेहूं के साथ फिर वो घुन भी पिसता है, घुन के साथ गेहूं भी पिसता है। इसलिए डरने का मुकाम है कि कभी किसी जालिम का मददगार नहीं बनना चाहिए, चाहे वो हमारा कितना ही करीबी रिश्तेदार है, चाहे वो हमारा कोई पड़ोसी है, चाहे वो हमारा दोस्त है, पहले देख लेना चाहिए कि भाई क्या ये सही भी है या नहीं। बहुत से लोग क्या करते हैं, बहुत से लोग यारी दोस्ती में रिश्तेदारी में झूठी गवाही देने कोर्ट चले जाते हैं, किसी पे मुकदमा हो गया तो ठीक है, मुकदमे के लिए गवाही अगर है तो पेश करनी चाहिए, लेकिन गवाही तो वो दे कि जो उसका चश्मदीद गवाह हो, जिसके सामने वो सारा वाकया पेश आया हो। अब होता क्या है कि किसी को भी कहा यारी दोस्ती में रिश्तेदारी में कि या किसी पर कोई एहसान किया था, वो बेचारा किसी एहसान तले दबा हुआ था, कहा जी बस तुमने गवाही कोर्ट में देनी है, मेरा फला मसला है, तुम गवाही दोगे मेरा काम हो जाएगा। अब ये बेचारा किसी एहसान के बोझ तले दबा हुआ है, या रिश्तेदारी है या दोस्ती है, ये भी कहता हाँ हाँ मैं तुम्हारी गवाही दूंगा, और कोर्ट में क्या होता है, और इसे मालूम है कि मैं झूठी गवाही दे रहा हूं, और मालूम है कि जिसके हक में जिसके लिए मैं गवाही दे रहा हूं वो हक पर भी नहीं है ना हक है, लेकिन दे रहा है। फिर कोर्ट में क्या होता है कि जब जज के सामने खड़ा हो तो पहले कलमा पढ़वाते हैं, और कलमा पढ़वा कर पूछते हैं कि भाई कहो, इकरार करो इस बात का कि जो मैं कहूंगा वो सच कहूंगा। अब कलमा पढ़वा कर उससे इस बात का अहद ले लिया गया, कलमा क्या है, हमारे ईमान की बुनियाद है, तो जिसने कलमा पढ़कर इस बात का अहद किया कि हाँ जो मैं बोलूंगा वो सच बोलूंगा, यानी जो बात मेरे इलम में होगी वो सच्ची होगी सही होगी वो मैं बयान करूंगा, लेकिन अभी हलफ दिया कलमा पढ़ा और झूठी गवाही देना शुरू कर दी, झूठी गवाही। अब अंदाजा लगाएं कि इसके ईमान का क्या बनेगा, क्या बनेगा कि कलमा जो ईमान की बुनियाद थी कलमा पढ़कर और झूठी गवाही दे रहा है, और जानता है कि मैं उस मौके पे मौजूद नहीं था, ऐनी शाहिद नहीं हूं, मैंने अपनी आंख से कुछ भी नहीं देखा, बस वकील ने पट्टी पढ़ा दी, ऐसा कहना, ये पूछे तो ये कहना, ये पूछे तो ये कहना, बस जो उसने पट्टी पढ़ा दी अब ये रट्टे की तरह उसको कहे चले जा रहा है, कहे चले जा रहा है। तो सोचना चाहिए कि ईमान बचा या नहीं बचा। जैसे यहाँ अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी नाजुक बात बयान फरमाई कि एक शख्स जालिम की मदद के लिए निकलता है और जानता है कि वो शख्स जालिम है, उसके बावजूद उसकी मदद के लिए जाता है, आपने फरमाया बिला शुबा ये शख्स दायरा इस्लाम से खारिज हो गया, इस्लाम के दायरे से निकल गया। किसी की हिमायत लेनी चाहिए अगर वो हक पर है, अच्छी बात है हिमायत लेनी चाहिए, लेकिन ना हक पर किसी की हिमायत नहीं लेनी चाहिए, जानते हुए कि ये ना हक पर है फिर उसके साथ खड़े हो जाना। अपने ईमान को बचाना चाहिए कि हमारे पास जो हमारा ईमान है ये ईमान सबसे कीमती सौदा है, सबसे कीमती सौदा। और बात इसी पर चल रही है कि ईमान को नुकसान पहुंचाने वाली कौन कौन सी बातें हैं, और कुर्बान जाइए अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि आप क़यामत तक आने वाले इंसानों पर एहसान फरमा गए कि एक एक बात को खोल कर बयान फरमाया कि देखो ये ईमान इतना कीमती है, और इस कीमती चीज़ को जिस चीज़ से ज़ख्म पहुँच सकती है, नुकसान पहुँच सकता है, वो ये बातें हैं, बस तुम इससे बचना। तो क्या हमें अपने नबी की बात पर भरोसा नहीं है, क्या हमें उसकी सच्चाई के अंदर कोई शक है? ज़ाहिर है कि आपकी हर बात सच भी है और हक भी है, लेकिन कमी इतनी है कि हम जानते हैं कि सच और हक है लेकिन उसे अमल नहीं करते। अमल वही करते हैं जो हमारा मन कहता है, जी कहता है, जिसमें हमें कोई दुनिया का फ़ायदा नज़र आता है कि कोई बड़ा आदमी है उसकी गवाही दे दूंगा, कल को इसकी तरफ से मुझे कोई फ़ायदा पहुँच जाएगा, कोई माली फ़ायदा मिल जाएगा, किसी लालच में या किसी और मफाद में झूठी गवाही दे दी, जालिम का साथ दे दिया। तो अल्लाह से डरना चाहिए, अल्लाह की पकड़ बड़ी सख्त है, इन्ना बत्शा रब्बी का लशदीद। और अगर दुनिया में अल्लाह की पकड़ से बच गया, यहाँ अगर दुनिया में अल्लाह ने ढील दे दी, तो फिर याद रखिए कि आखिरत तो अनकरीब आने वाली है, वो भी तो करीब है, वो कौन सा दूर है कि इधर मरा इधर आखिरत तो कायम हो गई, कौन सी आखिरत का इंतज़ार कर रहा है।
اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے، اللہ سے پناہ مانگنی چاہیے، اور کبھی کسی ظالم کا ساتھ نہیں دینا چاہیے، اور مظلوم کا ساتھ ہمیشہ دینا چاہیے کہ مظلوم کے ساتھ اللہ کی مدد ہوتی ہے اور ظالم اللہ کی مدد سے محروم ہوتا ہے، اور مظلوم کی جو آہ ہے اللہ کے عرش پہ جاتی ہے، اللہ نہ کرے کہ اس کی آہ تمہیں بھی لگ جائے اور تم کسی آزمائش میں گرفتار ہو جاؤ. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى انك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا ببلد رسولك. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما. يا الله ہماری خطایا سے درگزر فرما. یا اللہ اپنی محبت معرفت عطا فرما. اپنی رضا والی زندگی یا اللہ نصیب فرما. اپنے رضا والے کاموں کی یا اللہ توفیق عطا فرما. اپنی مرضیات پہ چلنا یا اللہ آسان فرما. نامرضیات سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ ظاہری باطنی ہر قسمی ترقیات عطا فرما. یا اللہ ہمیں ظلم سے بچا، ظالم کا ساتھ دینے سے بچا. یا اللہ ہمیں مظلوم کا مددگار بنا. اپنی تائید اور نصرت کو ہمارے شامل حال فرما. اپنی مدد سے ہمیں کبھی بھی محروم نہ فرما. یا اللہ ذکر حبیب کی کامل برکات نصیب فرما. اس کے انوار سے ہمارے قلوب کو منور فرما. اپنے نبی کی تعلیمات پہ چلنے والا بنا. یا اللہ آپ کی تعلیمات کی عظمت محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرما. یا اللہ صحابہ کی، خلفاء راشدین کی، اہل بیت کی محبت اور عظمت ہمارے دلوں میں پیدا فرما. ان کے نقش قدم پر یا اللہ ہمیں چلنے والا بنا. اپنے نبی کے ساتھ یا اللہ ہمیں وفا کا تعلق نصیب فرما. آپ کی غلامی میں جینے اور مرنے کی یا اللہ توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمیں ختم نبوت کا ادنا سا سپاہی بنا، اور ناموس رسالت کا، ناموس صحابہ کا یا اللہ ہمیں محافظ بنا. یا اللہ ذکر حبیب کی برکت سے اس کرونا کی بڑھتی پھیلتی وبا سے سارے عالم کو نجات عطا فرما. یا اللہ ساری انسانیت کو امن عافیت اور سلامتی عطا فرما. یا اللہ اس کے متاثرین دنیا میں جہاں کہیں بھی ہیں سب کو صحت کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما. شفا کو نازل فرما. وبا سے نجات عطا فرما. سب کے دلوں کے نیک ارادوں کو، تمناؤں کو یا اللہ از غیب پورا فرما. سب کی حاجات کو یا اللہ پورا فرما. سب کی پریشانیوں کو یا اللہ دور فرما. بیماریوں سے یا اللہ حفاظت فرما. ہر ناگہانی بلا اور مصیبت سے یا اللہ حفاظت فرما. زمینی آسمانی آفات سے یا اللہ حفاظت فرما. موذی امراض سے یا اللہ حفاظت فرما. یا اللہ سب کے علم میں، عمل میں، رزق میں خوب خیر و برکت فرما. اب باب رزق یا اللہ خوشادہ فرما. رزق حلال عطا فرما، آسان عطا فرما، برکت والا عطا فرما. یا اللہ کبھی کسی کو مخلوق کا محتاج نہ بنا. ہمیشہ اپنے در کا سائل اور بھکاری بنا. اپنے در کا منگتا اور سوالی بنا. یا اللہ ایمان کی ترقی عطا فرما. اعضا کی سلامتی عطا فرما. ہر محتاجی سے، معذوری سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ ہمارے ملک پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما. اس ملک کو امن کا، سلامتی کا گہوارہ بنا.
ہر قسم کی دہشت گردیوں سے، فرقہ واریت سے، مذہبی منافرت سے یا اللہ اس ملک کی حفاظت فرما، اس ملک میں رہنے والوں کی حفاظت فرما۔ یا اللہ اس مہنگائی کے، گرانی کے عذاب سے نجات عطا فرما۔ یا اللہ سب کے گزر بسر کو آسان فرما۔ یا اللہ سب کے سفید پوشی کے بھرم کو قائم فرما۔ کسی کو مخلوق کے آگے رسوا نہ فرما، مخلوق کے آگے سوال کی ذلت سے سب کی حفاظت فرما۔ یا اللہ ہماری ضروریات کو از غیب پورا فرما، ہماری حفاظت بھی فرما، کفالت بھی فرما، ضروریات کو از غیب پورا فرما۔ یا اللہ سب کے لیے آسانیوں کا معاملہ فرما۔ یا اللہ سب کے گھروں میں چین، سکون، عافیت، راحت عطا فرما، رحمتیں، برکتیں عطا فرما، نعمتوں کی فراوانی عطا فرما، ہر قلت دقت سے یا اللہ حفاظت فرما۔ یا اللہ سب کی اولادوں کو نیک صالح بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنا، والدین کو یا اللہ اولاد کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرما۔ یا اللہ جو ہم نے مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، ہمیشہ اپنے سے مانگنے والا بنا، ہمیشہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وجزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم امام واهله، وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم، امين۔